इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जौनपुर में प्रतिबंधित कोडिन कफ सिरप कांड से जुड़े 12 आरोपियों को बड़ा झटका दिया है। शुक्रवार को अदालत ने सभी आरोपियों की याचिकाएं खारिज कर दी और साफ कर दिया कि इस मामले में किसी भी तरह की राहत नहीं दी जा सकती। हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद न केवल आरोपियों की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, बल्कि अवैध दवा कारोबार के खिलाफ चल रही कार्रवाई को भी मजबूती मिलेगी। ये मामला जौनपुर में प्रतिबंधित कोडिन युक्त कफ सिरप की अवैध बिक्री से जुड़ा हुआ है। जिला औषधि निरीक्षक रजत कुमार पांडे ने शासन के निर्देशों के तहत जिले के 12 मेडिकल प्रतिष्ठानों के खिलाफ FIR दर्ज कराई थी। आरोप था कि इन प्रतिष्ठानों ने नियमों का उल्लंघन करते हुए प्रतिबंधित कफ सिरप की बिक्री की। इस कार्रवाई के खिलाफ आरोपियों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, लेकिन अदालत ने उनकी दलीलों को स्वीकार नहीं किया। हाईकोर्ट ने मामले की सुनवाई के दौरान स्पष्ट किया कि जन स्वास्थ्य से जुड़े मामलों में किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अदालत ने ये भी माना कि जिला औषधि निरीक्षक द्वारा की गई कार्रवाई कानून के दायरे में है और इसे रोका नहीं जा सकता है। याचिकाएं खारिज होने के बाद अब आरोपियों को निचली अदालत में मुकदमे का सामना करना पड़ेगा। प्रदेश की आयुक्त खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन रोशन जैनब ने हाईकोर्ट के फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने जौनपुर में हुई कार्रवाई की सराहना करते हुए कहा कि ये फैसला अवैध दवा कारोबार के खिलाफ एक मजबूत संदेश है। उनके मुताबिक ऐसे मामलों में सख्ती जरूरी है ताकि समाज को नशे और गलत दवाओं के दुष्प्रभाव से बचाया जा सके। जिला औषधि निरीक्षक रजत कुमार पांडे ने भी हाईकोर्ट के फैसले को जनहित में अहम बताया। उन्होंने कहा कि इस निर्णय से उन लोगों में भय पैदा होगा जो कोडिन युक्त कफ सिरप और NRX श्रेणी की अन्य दवाओं का गैर कानूनी व्यापार करते हैं। पांडे के अनुसार इस तरह की दवाएं युवाओं में नशे की लत को बढ़ावा देती हैं और समाज के लिए गंभीर खतरा हैं। जांच के दौरान सामने आए तथ्यों ने इस कांड की गंभीरता को और भी बढ़ा दिया है। दिल्ली स्थित फर्म SV ट्रेडर्स पटपड़गंज के संचालक शादाब पर आरोप है उसने लगभग 48,000 कोडिन युक्त कफ सिरप की अवैध आपूर्ति जौनपुर के विशेषरगंज स्थित मनीष मेडिकल एजेंसी को की थी। ये सप्लाई बिना किसी वैध अनुमति के की गई थी। जब अधिकारियों ने जांच की तो पाया कि मनीष मेडिकल एजेंसी मौके पर संचालित नहीं हो रही थी। ये फर्म अर्जुन सोनकर के नाम पर पंजीकृत बताई गई, लेकिन मौके पर इसके संचालन से जुड़े दस्तावेज और गतिविधियां संदिग्ध पाई गयी। इस अवैध सप्लाई की अनुमानित कीमत करीब 35 लाख रुपए आंकी गई, जो इस पूरे नेटवर्क के बड़े पैमाने पर काम करने की ओर इशारा करती है। जिले के ASP गोल्डी गुप्ता के निर्देश पर पहले से दर्ज FIR में इन नए तथ्यों को भी जोड़ा जाएगा। इसके बाद मामले की विवेचना और कानूनी कार्रवाई को और आगे बढ़ाया जाएगा। अधिकारियों का कहना है कि इस नेटवर्क से जुड़े अन्य लोगों की भूमिका की भी जांच की जाएगी। हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद ये साफ हो गया है कि प्रतिबंधित दवाओं के अवैध कारोबार में शामिल लोगों को अब राहत मिलना आसान नहीं होगा। कफ सिरप कांड के आरोपी अब कानूनी शिकंजे में हैं और आगे की कार्रवाई से उनके लिए मुश्किलें और भी बढ़ने वाली हैं। ये फैसला न केवल जौनपुर बल्कि पूरे प्रदेश में अवैध दवा कारोबार के खिलाफ एक सख्त चेतावनी के रूप में देखा जा रहा है। इस खबर में बस इतना ही। मेरा नाम वैभव है, आप देखते रहिए वन इंडिया। Subscribe to One India and never miss an update. Download the One India app now.